अच्छी बात है। अच्छी बात तो है, लेकिन अच्छी बात के लिए आपके सहयोग की जरूरत है। अरे मेरा तो पूरा सपोर्ट तुम लोगों के साथ है। अगर बस एक बार रीमा के मुंह से यही बात सुन लूं ना तो मैं पूरी तरह कन्विंस हो जाऊंगा। डैड प्लीज कीजिए ना। बेटा थोड़ी देर के लिए हमें अकेला छोड़ दोगी? ओके डैड। आज मैं अपनी सौतेली बेटी को अपनी पत्नी बनाने का पूरा सुख दूंगा। आई लव यू रीमा। आई लव यू माय हबी। आई लव यू टू। ये रीमा ने सील तोड़वा ली क्या? क्या? ऐसा नहीं हो सकता, वो तो बहुत खड़ूस है। अरे अजय, कौशल्या जी तुम्हें बुला रही थी। मैं तो अखबार पढ़ने में बिजी हो गया, जल्दी जाओ। मैं समझ गया तुम क्या सोच रही हो, लेकिन जो सोच रही हो ना बिल्कुल सही सोच रही हो। क्या? कि कल रात को ही मैंने रीमा की सील तोड़ी है। यकीन नहीं होता ना तो आज रात को ना तुम ही हम दोनों को ज्वाइन कर लो। सच बोल रहा हूँ, मजा आ जाएगा। नो नो, आई कांट डू इट। मुझे बहुत घिन आती है। हा, घिन आती है। चुपचाप आ जाना, वरना भूलो मत तुम्हारी वो वीडियो ना अभी मेरे पास है। कैसे हो कौशल्या जी? नाम मत लो मेरा। हुआ क्या? हुआ क्या? अभी मैंने बोला ही कहाँ है? रिश्तों की ना सही कम से कम उम्र का तो लिहाज किया होता। सौतेली सही बेटी थी वो आपकी। प्यार करता हूँ मैं रीमा से। रीमा की शक्ल ना, शक्ल कद काटे बिल्कुल मेरी स्वर्गीय पत्नी से मिलती है। इस शादी के लिए हाँ कहने का कारण भी बस रीमा ही थी और दूसरा कोई नहीं। रीमा तुम तो समझ सकती हो। आई लव यू रीमा। शुक्र कर मैं पुलिस को नहीं बुला रही। हाँ, मैं विधवा ही सही। तू निकल यहाँ से। तू निकल यहाँ से। निकल। मेरी बात तो सुनो। निकल मेरे घर से।